हेलो, मैं अमरजीत कुमार प्रसाद। मैं फिजियोथेरेपिस्ट। मैं ये बता रहा था कि ठंडा में जैसे बहुत ही आदमी को खांसी हो जाता है। जैसे वो बाज़ार में जाते हैं और ठंडा में रहते हैं और गर्दन को ढकते नहीं हैं और गाड़ी से चलते हैं और टू व्हीलर्स में चलते हैं तो हवा लगता रहता है, और या पानी पीते हैं ठंडा पानी, और किसी भी ठंडे के कारण जो कफ जो होता है ना वो जम जाता है या ओवर प्रोड्यूस हो जाता है एलर्जी से। तो आप क्या करते हो, आप खांसते रहते हो। तो खांसना उपाय नहीं है। क्यों? क्योंकि खांसना से तो इरिटेशन होगा, वो मैटर नहीं करता है। अगर आप कफ बनता है तो आप कफ को फेंकते हो, ठीक है। लेकिन अब फेंको कहाँ? आपको जाना पड़ेगा, बेसिन अगर है नहीं बेसिन के लिए जाना पड़ेगा, या आपको जाना पड़ेगा बाथरूम जाना पड़ेगा, या वैसे। तो आप अल्टरनेटिव उपाय अपना सकते हो जिससे आप खांसी से बच सकते हो। आपको तुरंत राहत हो जाएगा। और आप दवाई भी खा सकते हो, लेकिन दवाई उतना अच्छा नहीं है, उसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं और डिपेंड करता है। चलिए ठीक है, वो तो बाकी बात है। मैं अभी बता रहा था कि कैसे उसको प्रिकॉशनरी आप मेजर कर सकते हो होम बेस्ड। तो सबसे पहले बता रहा था कि आप कैसे आप क्लोथ्स को यूज़ करो जिससे आपको प्रिकॉशनरी मेजर आपको होए नहीं। उसके लिए आप क्या करो कि जैसे जैकेट्स होते हैं, ठीक है, जैसे जैकेट है ये मैंने पहन लिया, ठीक है, तो आप इसको पहनते हो। फिर क्या करो, ये हाई नेक पूरा गलत है। ठंड के मौसम में आप गाड़ी से जा रहे हो, आपको खांसी होगा ही नहीं, हवा लगेगा ही नहीं यहाँ पे। तो हवा नहीं लगेगा तो ठंड नहीं आएगी और आप खांसी से जल्दी बच जाओगे। और अगर चलो फिर भी हो गया, ठीक है, जैसे मुझे पहले था, अभी तो इरिटेशन हुआ गर्दन में, तो फिर हो। जैसे दूसरा मेजर क्या है, अगर आपके पास जैकेट नहीं है और आप जैकेट खोल देते हो सोने टाइम पे जैकेट नहीं पहनोगे, तो जैसे सोने टाइम जैकेट हटा दिए, अब मेरे यूनिफॉर्म का क्या है, वो तो बस हूँ तो थोड़ी, जैसे ये हो गया मफलर, तो मफलर को आप बांधो पूरा अच्छे तरह से, ठीक है। ऐसे ही आप रहो। क्यों? क्योंकि वो वार्मथ मिलेगा और आपका खांसी जल्दी चला जाएगा। आप कोई भी काम कर सकते हो, ठीक है, तो इससे आपको खांसी चला जाएगा। और दूसरा क्या है, कफ जैसे ज़्यादा बनता है तो आप कफ को जैसे बाथरूम में जाना पड़ता है और फिर बेसिन के पास जाना पड़ता है और वहाँ से स्पूटम निकाल के फिर वापस आना पड़ता है। तो आप उसके लिए क्या करोगे, अल्टरनेट उपाय, आसानी उपाय अपना सकते हो। जैसे आप एक बाउल रख ली, उसमें वाटर डाल दिए। क्यों? क्योंकि वो छलकेगा नहीं और आवाज़ नहीं करेगा, या उसको ध्यान देना पड़ेगा। बाउल की जगह आप दूसरा चीज़ भी यूज़ कर सकते हो, एज यूज़ कर सकते हो। और स्मोकिंग नहीं बस मिट्टी रख देना, और कॉटन रख सकते हो और छोटा सा कपड़ा रख सकते हो। और फिर ये खा लिया, बस निकाल दिया, खत्म बात। बार बार आया, निकाल कर साइड में रख दिया, टेबल में बेड के नीचे रख दिया। और फिर उसको आप क्या करो, आप सीधा फेंक दो बाथरूम में। और फिर दूसरा उपाय क्या कर सकते हो, सिंपल से डिस्पोजेबल बैग ले लो, उसको रखो और इसमें खांसी आए खांस के उसको डाल के और फिर उसको रख दो। और फिर जब ज़्यादा यूज़ हो जाए तो उसको डिस्कार्ड कर दो डस्टबिन में। और सबसे आसान हैंडीक्राफ्ट, मतलब सॉरी हैंडकरचीफ, रुमाल, वो तो आप ऐसे रखते हो। जैसे जब खांसी होती है वर्किंग ऑफिसेज में, जैसे मैं तो ये तो आदमी कॉमन सही है, घर में भी रख सकते हो। तो बस नाक से अगर बह रही है तो उसको पूरा निकाल दिए, ठीक है। और कफ भी निकाल सकते हैं, फिर उसको धोना पड़ेगा, धो दो, 2-3 में रखो,
और फिर क्या है, फिर टॉवल्स होते हैं, गमछा, उसको भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन हाँ, अगर आप यूज़ कर दोगे तो फिर दूसरा कोई यूज़ नहीं करेगा, पूरा धोना पड़ेगा, और बड़ा होता है तो केयरफुल रहना पड़ता है। और बस यही था।